कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ठीक हैं। आज फिर से एक नई रेसिपी के साथ आए हैं जो बहुत ही आसान और मज़ेदार है। हम बनाने जा रहे हैं चिकन क्रोकेट्स रोल की रेसिपी। इसे हम फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो को एंड तक के ज़रूर देखिएगा और वीडियो को एंजॉय कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के अल्लाह हाफिज़।